अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो जनाब आज मैं लेकर आई हूँ बॉस कैटल फार्म की ओपनिंग की वीडियो। तो ये मैंने 2 वीक पहले बनाई थी, पर मैं इसको अपलोड नहीं कर सकी थी। तो अब मैंने ये आप लोगों के लिए अपलोड की है। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी। तो चलिए जी, वीडियो को एंजॉय करते हैं।
आई होप कि आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी और काफ़ी जो है इनके पास वैरायटी है, काफ़ी बड़े जानवर हैं। और अगर मेरी वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, और जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से कर लीजिए। बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलिएगा ताकि मेरे तमाम ही वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहें। इसी के साथ मुझे दें इजाज़त और मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।